शास्त्रों के अनुसार जब शरीर में रोग बढ़ने लगते हैं तो प्रकृति ही उसका समाधान देती है। अथर्ववेद में जड़ी बूटियों को दिव्य औषधि बताया गया है। यदि सर्दी खांसी से परेशान हैं तो प्रतिदिन सुबह तुलसी के 5 पत्ते शहद के साथ ग्रहण करें। घर में दीपक जलाकर भगवान से प्रार्थना करें, हे प्रभु मुझे स्वस्थ शरीर और शांत मन प्रदान करें। विश्वास और सकारात्मक ऊर्जा ही सबसे बड़ी दवा है। बोलो राधे राधे।